पहले आप इस फोटो को देखो, इसको देख के ऐसा नहीं लग रहा है कि ये किसी डीएसएलआर से क्लिक किया जा रहा है। एक्चुअल में ये एक फोन है, इसके पीछे आपको 4 कैमरा मिल जाता है। मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, जिसके अंदर 1 इंच का सेंसर लगा हुआ है। 1 इंच का सेंसर डीएसएलआर कैमरे में होती है। इसमें 40 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लगा हुआ है और इसमें 2 टेलीफोटो लेंस लगी हुई है। एक 50 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस है, एक 12.5 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस है। और इसके सामने आपको 6.8 इंच की LTPO OLED डिस्प्ले मिल जाती है, जिसमें कलर एकदम क्लीन दिखेंगे। और गेमिंग फास्ट करने के लिए इसमें Kirin 9020 का प्रोसेसर लगा हुआ है, जो एकदम फ्लैगशिप लेवल परफॉर्मेंस देता है। इसमें पैक 5170 mAh की बैटरी